कितनी बड़ी है। अरे इसमें वो भी है ना? वाह, रुके थोड़ी देर, यहाँ पे रुके। ये वहीं चलते हैं बाद में। क्या बोलते हैं, पेलिकन पेलिकन हाँ पेलिकन, वो ग्रे चौड़ा सा जिसका नीचे यहाँ रहता है। हाँ एक छोटी सी टाकी भी है। अरे कितनी छोटी छोटी। ये देखो टाकी इसमें, अच्छा, ये छोटी छोटी व्हाइट और ब्लैक। ना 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 आप चलाओ, ट्रेन की भी लेना। ट्रेन की वीडियो बना लो। मुझे दे। अंकल की भी। अब देखो हल्का हल्का टेंट है उसमें रेड कलर का, आप मान नहीं रहे हो। सीट पे लोग खींच रहे हैं उधर से। अरे एक थार देखी है रास्ते में, वो वहाँ पे लगी है। स्कॉर्पियो है, स्कॉर्पियो थार, लोकल गाड़ी। रॉक्स लगी है। रॉक्स नहीं है वो, नॉर्मल स्कॉर्पियो है। क्लासिक। यार कितना फ्लैट है ना, क्रिकेट ग्राउंड बन सकता है अच्छा इधर। शादी देख लो तुम, जहाँ पर ले तो अच्छा ये ट्रेन है। ये तो दूर से नजर आ रहा है फ्लैमिंगो। वो है क्या वाइट वाइट वो जिसके साथ बैठा है वहाँ पे? हैं? आपको दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे? दीदी आपको दिख रहा है? कल का 200 रुपये दे कर मैं पागल का। यही है कि अच्छी सी। कितना सुंदर लग रहा है वो। मैं अभी वीडियो ले रहा, मैं रोड पे देख लिया मैंने। ऊपर कैसे उड़ रही है वो बस। हाँ वो बैग लेंगे तो धीरे धीरे। तू आ रही है, ये कांटों में मत पैर रखना बस। अरे टोटके हैं भाई, ये टोटके मत जा इनमें से। ओ आजा, ओए वापस आ जाओ, चल ले ले फोटो, जल्दी आ जाओ वापस। देव चावल पड़े हैं, देव सब जगह चावल पड़े हैं। हाँ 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 क्यों पड़े हैं ये चावल? क्या